हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज हम बात करेंगे वन प्लस 10T 5G डिवाइस के बारे में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है गाइस कीबोर्ड प्रेस साउंड एंड गाइस इमोजी फीचर से रिलेटेड। सो गाइस, अगर आपको इसमें आपको कीबोर्ड में की प्रेस साउंड यूज़ करना है एंड गाइस यहाँ पर आपको कीमो गाइस आपके इसमें इमोजी जो होते हैं आपको किस प्रकार से अगर शो नहीं कर रहा है आपके कीबोर्ड में अप्लाई करना है। सो गाइस, इस वीडियो में इस टॉपिक के बारे में जानेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो आपको सब्सक्राइब करना है चैनल को एंड बेल और नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना है। सो गाइस, यहाँ पर आपको अपने इसमें गाइस सेटिंग्स पे चले जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको फ्रेंड्स नीचे स्क्रॉल करना है। एंड गाइस, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो करेगा सिस्टम सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। सिस्टम सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस, यहाँ पर आपको जीबोर्ड पे सिलेक्ट कर लेना है। आपको जीबोर्ड एंड गाइस, यहाँ पर आपको जीबोर्ड में आपको सेटिंग्स में गाइस यहाँ पर देख सकते हैं जीबोर्ड सेटिंग में गाइस यहाँ पर आपको प्रेफरेंसेस पे क्लिक कर देना है। प्रेफरेंसेस पे जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको शो इमोजी स्विच की आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइस, यहाँ पर आपको अगर बात करी जाए आपके डिवाइस में तो गाइस यहाँ से यूज़ कर सकते हैं इसे। एंड गाइस, यहाँ पर आप अपने इसमें की प्रेस साउंड यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ से ही। सो गाइस, इस प्रकार से आप अपने इसमें इमोजी अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस, आप की अपने इसमें की प्रेस साउंड यूज़ कर सकते हैं गाइस, साउंड ऑन की प्रेस फीचर साउंड ऑन की प्रेस। सो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक फ्रेंड्स। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय माता दी।